दोस्तों, पुरानी खांसी से आप परेशान हैं और इसे जड़ से मिटाना चाहते हैं तो होम्योपैथी से बेटर कुछ नहीं है, ये हम सब जानते हैं। अगर आपके गले में सूखापन भी आ गया है, खांस खांस के गला छिल गया है और किसी भी चीज़ से आराम नहीं आ रहा है, तो आप लेंगे दवाई सल्फर 30C। और सल्फर 30C को आपको 7 डेज तक रिपीट करना है, दिन में 3 बार। चाहे आप 4-5 गोलियां लें, चाहे आप 3 ड्रॉप्स 1 टीस्पून वाटर में लें, लेकिन आपको थ्राइस अ डे 7 डेज तक बराबर लेनी है। और अब आप खुद ही देख लोगे कि कैसा आपका एक्सपीरियंस रहा।